सब्सक्राइब करें पीके बाइक्स चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट हैवी बाइक्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामुअलैकुम ब्यूटीफुल फ्रेंड्स, माय नेम इज अरसलान अहमद एंड यू आर वाचिंग पीके बाइक्स। तो फ्रेंड्स, आज इस बाइक का रिव्यू लेकर आया हूं। आप बहुत खुश होंगे क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट्स आते थे कि यार UD 100 का रिव्यू कीजिए जो डिस्क ब्रेक वाला था, या फिर चीता 110 का रिव्यू कीजिए जो कि डिस्क ब्रेक वाला था। तो आज जो बाइक आपके लिए लेकर आया हूं वो देखकर आप खुश हो जाएंगे, क्योंकि ये जो UD 100 था, चीता 110 था डिस्क ब्रेक वाला, ये कंपनियां ऐसी मोनोपोली पे उतर आई हैं कि इन्होंने मार्केट में बाइक देना ही बंद कर दी। बाइक जो है उनकी प्रोडक्शन ही रोक दी, क्योंकि पाकिस्तान में जिस चीज़ की जो है वो सेल ज़्यादा होती है, तो पता नहीं कंपनियों को क्या हो जाता है। जैसा कि अभी हीरो रिसेंटली हीरो का 70 मार्केट में आए थे, तो अब एक बाइक भी मार्केट में अवेलेबल नहीं है। मुझे काफ़ी लोग कमेंट्स करते हैं कि यार इस बाइक का रिव्यू करें हीरो 70 का। तो यार कैसे करूं जब मार्केट में अवेलेबल ही नहीं होगा, तो उसका रिव्यू लाना भी हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है। तो इसीलिए अल्टरनेटिव आपके लिए लेकर आया हूँ होंडा डिलक्स से मिलता जुलता, क्योंकि होंडा डिलक्स भी डिसकंटिन्यू हो चुका है, वो नया मॉडल नहीं आ रहा पाकिस्तान में। उसी से मिलता जुलता सेम वही चीज़ भी कहे ना तो गलत नहीं होगा। तो आज आपके लिए लेकर आया हूँ सुपर स्टार डिलक्स 125cc का रिव्यू लेकर आया हूँ। SS मॉडल है ये, और आज हम इस बाइक का फुल रिव्यू करेंगे। लास्ट में बात करेंगे इस बाइक की प्राइस के बारे में और लेंगे इस बाइक का थोड़ा सा रिमांड। तो फिलहाल आपका कीमती टाइम जाएगी, फिर चलते हैं अपने इस रिव्यू की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है आपके सुपर स्टार डिलक्स 2020 की फर्स्ट लुक। यहाँ पर आप देखते हैं फ्रंट पर आपको ड्यूल मर्करी बड़ा सा बल्ब मिल जाता है, उसके साथ साथ आपको DRL लाइट की ऑप्शन भी यहाँ पर मिल जाती है। और ये इस बाइक को देखते साथ ही मुझे सबसे ज़्यादा याद आई हमारे प्यारे डिलक्स जो कि होंडा का था, अभी जो डिसकंटिन्यू हो चुका है। उसके साथ साथ अगर नीचे आ जाएँ तो यहाँ पर आपको फाइबर प्लास्टिक का मड गार्ड मिल जाता है रेड कलर में, और इसके अलावा फ्रंट टायर की ग्रिप वगैरह भी आप देख सकते हैं। फ्रंट टायर की बात कर लें तो सेम हूबहू वही डिलक्स वाला साइज में हमें मिल जाता है। 2.75 का आपको यहाँ पर फ्रंट टायर मिल जाता है, साथ साथ 18 इंचेस के आपको यहाँ पर स्पोक रिम्स मिल जाते हैं। और जो टायर यूज़ हो रहा है इसमें सर्विस का टायर यूज़ हो रहा है। और सबसे मज़े की बात यह है कि यहाँ पर हमें डिस्क ब्रेक की ऑप्शन मिल जाती है, क्योंकि मैं अगर बात करूँ थोड़ा सा पीछे चला जाऊँ ना, तो हमारे पास पावर चीता की ऑप्शन थी जहाँ पर हमें डिस्क ब्रेक मिलती थी, लेकिन वो 100cc में था और वो डिसकंटिन्यू हो गया। जो चीज़ पाकिस्तान में ज़्यादा बिकने लगती है, कंपनियाँ थोड़ी नखरों में आ जाती हैं और उस चीज़ को डिसकंटिन्यू कर देती हैं, बंद कर देती हैं। दोबारा हमें वो बाइक अब इतनी जल्दी नज़र नहीं आई। कुछ लाहौर में कुछ शॉप्स पर मिला था, लेकिन अब वहाँ पर भी अवेलेबल नहीं है। डिस्क ब्रेक की ऑप्शन मिली, ड्यूल पिस्टन कैलिपर सिस्टम की डिस्क ब्रेक फ्रंट पर मिल जाती है। बैक टायर की बात करें तो यहाँ पर आपको 90/90 का बैक टायर मिल जाता है। बैक पर भी आपको सर्विस टायर की ऑप्शन मिलती है, और सेम हूबहू वही टायर पैटर्न है जो कि आपको होंडा डिलक्स में मिलता था। 18 इंचेस के आपको मोटे स्पोक रिम्स यहाँ पर भी मिल जाते हैं। इसका हब आप देख सकते हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है। उसके अलावा आप इसके सस्पेंशन देख सकते हैं, हार्ड एंड सॉफ्ट करने की ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाती है। तो फ्रेंड्स, अभी हम बात कर लेते हैं इसके प्यारे से मुन्ने से इंजन की, जो कि 125cc में हमें मिलता है। आपको बता दूं इस बाइक में हमें जो इंजन मिल जाता है वो है 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड। हमें यहाँ पर इसका इंजन मिल जाता है, जहाँ पर हमें यूरो 2 की टेक्नोलॉजी मिलती है। OHV टेक्नोलॉजी भी यहाँ पर हमें मिल जाती है। OHV मतलब ओवरहेड वॉल्व की टेक्नोलॉजी है। वाइब्रेशन इस बाइक में आपको फील होने वाली है। इसके अलावा इसका जो फ्यूल कंजम्पशन सिस्टम है वो भी आपने देखा है, कार्बोरेटर बेस है। अगर इसकी रियल डिस्प्लेसमेंट की बात कर लीजिए तो वो भी क्लोज करके आपको दिखा देता हूँ। 124 क्यूबिक सेंटीमीटर का यहाँ पर आपको इसका इंजन डिस्प्लेसमेंट मिल जाता है। इसके साथ साथ इस बाइक में आपको किक स्टार्ट की ऑप्शन मिलती है, किसी भी किस्म की सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन नहीं मिलती। आने वाले दिनों में मे भी सुपर स्टार, क्योंकि एक चाइनीज़ कंपनी है, उनकी कोशिश होती है कि हर चीज़ आपको दी जाए, तो इसमें आपको सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन भी मिल सकती है। फ्रेंड्स, अगर मैं यहाँ पर जितने भी पार्ट्स हैं, अगर मैं ये इसकी टैंकी और टापे अगर चेंज करके डिलक्स के लगा लूँ तो कोई भी पहचान नहीं सकेगा कि ये सुपर स्टार का बाइक है।
जितने भी पार्ट्स इसमें यूज़ हुए हैं वो तकरीबन डिलक्स के हैं। यहाँ पर बात कर लेते हैं कंप्रेशन रेशियो की, 9.0:1 का यहाँ पर कंप्रेशन रेशियो मिल जाता है। बोर की बात कर लें तो 56.5 mm का यहाँ पर आपको बोर मिलता है। स्ट्रोक की बात कर लें तो 49.5 mm का यहाँ पर आपको इसका स्ट्रोक मिल जाता है। बाइक में सीडी इग्निशन का ऑप्शन भी आपको मिलता है। बाइक में 5 गियर्स नहीं है, 4 गियर्स हैं, जबकि डिलक्स होंडा की बात करें तो उसमें आपको 5 गियर्स मिलते थे, इसमें आपको 4 गियर्स मिलते हैं और सबके साथ फॉरवर्ड लगते हैं। उसके साथ साथ आप में जो इसका चेन कवर मिलता है वो भी आपको जो है वो मेटल का मिलता है। इसके अलावा आप इसका स्विंग आर्म देखिए, वो भी हूबहू सबका सब स्विंग आर्म, स्केयर वाला जो स्विंग आर्म है यही आपको होंडा डिलक्स में मिलता था। मैंने पहले भी आपको बताया कि इसमें जितने भी पार्ट्स हैं तकरीबन होंडा डिलक्स के। मीटर भी देखें वो भी होंडा डिलक्स की कॉपी है। एक तरफ आपको स्पीडोमीटर मिल जाता है, दूसरी तरफ आपको टैकोमीटर मिल जाता है। फ्यूल गेज की ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाती है। अब जिन जिन लोगों का दिल करता है कि यार काश के होंडा डिलक्स होता तो वो यार ये वाला बाइक परचेज़ करो, काफ़ी अच्छा है। हूबहू कॉपी जो है वो होंडा की गई है। पार्ट्स भी तकरीबन होंडा के यूज़ किए गए हैं। लो जी, साइड बटन्स भी देख लो, यहाँ पर भी आपको होंडा की ही कॉपी मिलेगी। ऑटो इंडिकेटर का ऑप्शन मिल जाएगा, हाई एंड लो बीम की ऑप्शन मिल जाएगी, यहाँ तक के हॉर्न का बटन भी हूबहू कॉपी किया गया है होंडा डिलक्स से। अगर इसके टैंक की डिज़ाइन की बात करें, टैंक का जो डिज़ाइन है वो भी होंडा डिलक्स वाला ही है। इसमें आपको बता दूं, इस बाइक में आप जो इसका टैंक है इसमें 12 लीटर तक पेट्रोल डाल सकते हैं। इसके जो ग्राफिक्स हैं वो भी आप मुलाहिजा फरमा सकते हैं। SS125 डिलक्स के नाम से इस बाइक को मार्केट में जाना जाता है। उसके साथ साथ आपको बता दूं इसकी जो फ्यूल एवरेज है वो कैसी है। जैसे कि ये बाइक कार्बोरेटर बेस है, इसमें अगर लॉन्ग की बात करें तो 40 to 45 किलोमीटर पर लीटर ये बाइक देने की सलाहियत रखता है। अगर शॉर्ट की बात करें तो ये बाइक आपको 30 to 35 किलोमीटर पर लीटर देने की सलाहियत रखता है। उसके साथ साथ रेयर लाइट एंड इंडिकेटर्स की बात की जाए तो यहाँ पर भी कॉपी किया गया है होंडा डिलक्स को। बैक मड गार्ड एंड बैक टायर का पैटर्न भी देखें तो आपको होंडा डिलक्स की याद दिलाएगा। इसके साथ फ्रेंड्स अभी हम बाइक की सैर करेंगे थोड़ी सी नीचे से और साथ साथ बात करेंगे इसमें ग्राउंड क्लियरेंस, व्हील बेस, टॉप स्पीड, हॉर्स पावर एंड टॉर्क के बारे में। आपको बता दूं इस बाइक में जो ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है वो है 135 mm की। व्हील बेस की बात कर लें तो यहाँ पर 1275 mm का हमें व्हील बेस मिल जाता है। टॉप स्पीड की बात करें तो ये बाइक 120 किलोमीटर पर आवर चलने की सलाहियत रखता है। हॉर्स पावर की बात करें तो 11.4 bhp की यहाँ पर हमें हॉर्स पावर मिलती है, जो कि 7500 रुपये में मिलती है। उसके साथ साथ अगर टॉर्क की बात कर लें तो 10.5 न्यूटन मीटर की यहाँ पर हमें टॉर्क मिल जाती है, 6500 रुपये में मिलती है। तो अभी हम इस बाइक को स्टार्ट करेंगे और चेक करेंगे इसके साउंड को। लास्ट में हम बात करेंगे इस बाइक की प्राइस के बारे में। तो बड़ी अच्छी डिस्कशन है, वीडियो पूरी देखिएगा। तो फ्रेंड्स आपने ये रिव्यू देखा, मैं उम्मीद करता हूँ रिव्यू तो आपको बहुत पसंद आया होगा। यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस बाइक की प्राइस के बारे में। प्राइस के बारे में जाने से पहले आपको बता दूं, अगर ये बाइक आप परचेज करना चाहते हैं तो आपकी स्क्रीन पर वो शॉप आ रही होगी, उसका जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो आपके सामने भी आ रहा होगा। जल्दी से इसको नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर इसको रोक कर अपने पास नोट कर लीजिए। अगर आप ये बाइक लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कॉल करके इस बाइक को परचेज कर सकते हैं। अभी बात कर लेते हैं इस बाइक की प्राइस के बारे में। आपको बता दूं इस बाइक में जो प्राइस मिल जाती है वो है तकरीबन 1 लाख रुपए इन्होंने डिमांड की थी। और मैंने कहा कि अगर कोई कस्टमर पीके बाइक्स का बताता तो आप उसको क्या रेफरेंस देंगे, क्योंकि फ्रेंड्स मैं जितने भी रिव्यूज करता हूँ वो मेरे रिव्यूज होते हैं वो पेड नहीं होते, इनके से किसी की भी किस्म का मैं कोई पैसे नहीं लेता। हाँ, मैं ये जरूर इनको कहता हूँ कि यार जो पैसे आपने मुझे देने हैं वो आप मुझे मत दें, जो मेरा कस्टमर आएगा उसको आपने डिस्काउंट करना है। तो आपको इसमें जो प्राइस लास्ट फाइनल बिल्कुल डिस्काउंट करने के बाद जो मिलेगी 98,000 रुपीज़ का आपको ये बाइक मिल जाएगा और 2000 का आपको डिस्काउंट मिलेगा अगर आप पीके बाइक्स का बताएंगे जाकर। अगर यहाँ पर मैं बात करूँ होंडा डिलक्स के, होंडा डिलक्स जब डिसकंटिन्यू हुआ था उसकी जो प्राइस थी 1,25,500 रुपये थी। इसकी प्राइस आपको मिलती है 98,000 रुपीज़। तो जल्दी से जाकर इस बाइक को परचेज कर लो, क्योंकि इसमें जो पार्ट्स यूज़ किए गए हैं, जो भी चीज़ जितने भी, चाहे आप टैंकी टापे ले लो इसके या फिर आप इसकी हेडलाइट देख लो, आप इसका जो स्विंग आर्म मैंने आपको दिखाया, स्क्वायर में स्विंग आर्म है, इसके जो सस्पेंशन हैं जितने भी हैं सारा टोटली हूबहू या तो कॉपी किया गया या फिर उनके पार्ट्स जो बचे हुए थे वो इस बाइक में यूज़ कर दिए गए हैं। तो फ्रेंड्स ये बाइक जो है वो हूबहू होंडा डिलक्स की कॉपी है और सुपर स्टार उन्होंने बहुत अच्छा, जब मैं रिव्यू कर रहा था, ज़ाहिर बात है जब हम रिव्यू कर रहे होते हैं, जब एक चीज़ हमारे सामने से गुजर रही होती है तो हम उसको बड़ी केयरली देखते हैं, बड़े गौर से देखते हैं। तो मुझे इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी लगी। आप सबका इस बारे में क्या कहना, नीचे हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा।
प्राइस को लेकर आप क्या कहना चाहते हैं, हमें नीचे डिस्कशन में जरूर किएगा, नीचे कमेंट्स जरूर कीजिए, क्योंकि जो डीलर हजरात होते हैं, जो कंपनी हजरात होते हैं, वो नीचे कमेंट्स जरूर पढ़ते हैं और फिर अपनी उन गलतियों को सुधारने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आप लोगों ने इस बाइक को परचेज करना है, यूज करना है, चलाना है। तो आप सबका इस बारे में क्या कहना, नीचे हमें कमेंट्स करके जरूर बताएगा। वीडियो अच्छी लगी तो कर दीजिए लाइक, दिखा दीजिए अपना प्यार। लास्ट में आपका होस्ट सुनाने में आपसे इजाजत चाहेंगे इस वक्त साथ के। अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।